हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं ये मेरा सेल मुर्गा है। इसको सर्दी खांसी का बीमारी हो गई है। आप इसकी आवाज़ सुनिए कैसे इसका गला कर कर आ रहा है। तो आप लोगों ने सुनी होगी कैसे इसका गला कर कर आ रहा है। तो इसके लिए मैंने एक मेडिसिन लाई है। आपको हर किसी भी मेडिकल स्टोर में बड़े आराम से मिल जाएगी। आपको ये मेडिकल स्टोर से मिलेगी। सिप्लक कंपनी की है अजिथ्रोमाइसिन। देखिए ये देनी है और ये है सिप्ट्रॉन जो किसी भी घाव सूखने में आपको मदद करती है जल्दी से। इसको खिलाना कैसे है, सबसे पहले रुकिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक नॉर्मल सा पंख ले लीजिए। किसी का एक मुर्गे हो या कबूतर हो किसी का। तो मैंने मेरे घर में कबूतर का था तो मैंने कबूतर का एक पंख ले आया है। आपको इसकी सबसे पहले गले की सफाई करनी है। मैं आपको उसकी गले की सफाई करके कुछ नहीं करना, सिर्फ ऐसे मुँह खोलिए। आइए जी, इनके अंदर कफ आ जाता है गर्दन मुँह में। आवाज़ सुन ही रहे होंगे कैसे कर रहा है। कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको पूरा ऐसे इसके अंदर डाल के ऐसे गोल गोल चलाना है। देख ही रहे होंगे आप। सिर्फ इसके मुंह के अंदर ले जाके इसको ऐसे गोल गोल चलाना है। जितनी भी ये देखिए कफ हो गई है साफ हो जाएगी। फिर इसको अच्छे तरीके से साफ करिए। इसके अंदर का पूरा कफ निकल आए। फिर इसमें 3 टैबलेट्स रहती हैं। 3 आपको इसको आपको क्या करना है, देख लीजिए। ज़्यादा महंगी नहीं है। प्राइस आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, 21 रुपीज़ की है। बट ये मेरे इधर तो कम ही मिलती है। आपको क्या करना है, ईज़िली एक टैबलेट लेनी है। उसका 2 टुकड़े करने हैं। एक टुकड़ा इसको अभी दे दीजिए, ये चली गई। और ये है सिप्ट्रॉन, ये तो आप जानते ही हैं 5-6 रुपए की आती है। इसका भी कुछ ऐसे ही है, बट इसको आप एक दे सकते हैं। इसको आप एक दे दीजिए, नहीं तो आधी देना तो आधी दे। मैं तो आधी एक ही देता हूँ। सिर्फ कुछ नहीं करना आपको, आराम से इसको ऐसे करिए और छोड़ दीजिए, वो खुद से खा लेगा। वो जो आधी आपकी बची उसको रख लीजिए। आधी सुबह और आधी शाम देना है, याद से। 3 दिन का कोर्स है। 3 दिन में आपका मुर्गा इंशाअल्लाह बहुत अच्छा हो जाएगा। और एक देसी नुस्खा भी है। जैसे कि आपके घर में अपने यहाँ अदरक यूज़ होती है, क्या करना है आपको, अदरक लेनी है, उसको अच्छे तरीके से छिलका छील के अदरक लेनी है, उसको मिक्सर में अच्छे से पीस लीजिए।
मिक्सर में पीसने के बाद जो भी उसका छिलका कम से कम आधा लीटर तक उसका रस होना चाहिए। आधे लीटर के रस के हिसाब से उसमें 100 ग्राम शहद मिलाइए और उसको दोनों को मिला के एक किसी शीशी में भर लीजिए और अपने मुर्गे को रोज़ सुबह एक ढक्कन उसको पिलाइए। इंशाल्लाह आपका मुर्गा बहुत ही अच्छा हो जाएगा। मेरा मुर्गा को ये कल से हुआ है इस बीमारी। आप भी यही कीजिए, अपने मुर्गे को अच्छे से दीजिए, इंशाल्लाह आपका मुर्गा अच्छा हो जाएगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी ना भूलें। ऐसे ही खांसी